ये 360 टच स्क्रीन के साथ है, आप इसको टैब की तरह यूज कीजिए, किसी भी तरह से यूज कीजिए। i5 प्रोसेसर, 8 GB रैम, 256 GB SSD के साथ, और इसकी प्राइसिंग अपने पास स्टार्ट हो जानी है 16,500। बॉडीज वगैरह सारे चीजें हैं, अगर आप हम लोग बात करें इसको तो इसको कुछ भी कीजिए ये चलता ही रहेगा। छोटा और कैरी करना चाहता है उसके लिए है ये, अपने पास आ जाता है 9,800 रुपये। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये 14,500 से स्टार्ट हो जाता है। इसकी कंडीशंस वगैरह का बात करूँ तो ये बिल्कुल नया है, पैकेट से खुला हुआ माल है लिनोवो का। 14 इंची की डिस्प्ले के साथ है, रैम 256 GB SSD के साथ आ जाती है, कंडीशन वगैरह सब कुछ ओके रहती है। इसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है 25 से। তো হে এভরিওয়ান, ওয়েলকাম ব্যাক টু আ নিউ ভিডিও অফ মাই চ্যানেল প্রিন্স ব্লগিং। তো আমরা চলে এসেছি আবার কথা, নতুন ল্যাপটপে, নতুনের মতো ল্যাপটপ পাবেন পুরোনোর দামে, কিন্তু দাম থাকবে খুবই কম। আর কোথায় চলে এসেছি? আপনাদের শহর দুর্গাপুরে। অনেকে আমার মেসেজ করছিল, দাদা আপনি তো শুধু কলকাতারই ভিডিও বানাচ্ছিলেন, কলকাতার থেকে একটু বাইরেও আসুন, যেখানে আসানসোল, বর্ধমান, দুর্গাপুর এসব থেকে একটা শপের খোঁজ দিন। তো চলে এসেছি কোথায়? দুর্গাপুরে ইনফোফিক্স কম্পিউটারে। দেখতে পাচ্ছেন এদিকে ম্যাকবুকের কালেকশন বয়েজ রয়েছে, আর এদিকে রয়েছে কমার্শিয়াল সিরিজ, প্রচুর কালেকশন উইন্ডোজের রয়েছে। তো পুরো ভিডিও লাস্ট অব্দি দেখো, তার সঙ্গে কিন্তু থাকবে পিসি, পিসিরও কিন্তু ভালো কালেকশন রয়েছে, আর দাম কিন্তু সমস্তই থাকবে অনেকটা কম দামে, কলকাতার থেকেও কমে আপনি পাবেন ল্যাপটপ দুর্গাপুরে। তাই পুরো ভিডিও লাস্ট অব্দি দেখো, কমেন্ট করে জানাও কেমন লাগছে ভিডিও, ভালো লাগলে লাইক করো, শেয়ার করো বন্ধুদের ভেতরে, চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করো রেগুলার ভিডিও আপডেটের জন্য। আর যদি ফেসবুকে দেখছো তাহলে পেজটাকে ফলো করে দাও, রেগুলার আপডেট টাইম টু টাইম আপনি পেতে পারবেন। তো চলুন অ্যাড্রেসটা দেখে নিই কিভাবে আসতে হবে, তারপরে ভিডিওটি তাড়াতাড়ি শুরু করা যাবে। তো ভিউয়ার্স, মানে আপনাকে থোড়া অ্যাড্রেস সমঝা দেতা হুম, আপ লোক কেসে আয়েঙ্গে ইনফোফিক কম্পিউটার পে, দেখি পারো পিছে ও যে বড়া বিল্ডিং দিখ রহা হো, ম্যাক্স মল হে, স্পেন্সার্স ম্যাক্স মল যে দুর্গাপুর মে ফেমাস হে, ওয়াহাঁ সে থোড়া আপ ইস তরফ, সামনে কি তরফ আপ পেদাল আ জায়েঙ্গে, অপোজিট মে দেখ পারে পিটার ইংল্যান্ড কা এক আউটলেট ভি হে, उसके ठीक ऑपोजिट पे ये जो गली है, ये गली में आप आओगे और ये जो कांच का बिल्डिंग है, तो ये जो कांच का बिल्डिंग है ये देख पा रहा हूँ, ये पे इंफोफिक्स कंप्यूटर, इंफोफिक्स देख ही पा रहा हूँ, इंफोफिक्स कंप्यूटर। तो ये गेट है, तो चलिए अंदर जाते हैं और दिखाते हैं आपको। नमस्कार। नमस्ते। তো দাদা, অনেকদিন ধরে আমার ভিউয়ার্স বলছিল যে কলকাতাতে তো ল্যাপটপের ভিডিও আমি বানাই, দেখিয়েছো তুমি চ্যানেলে, তো বাইরে যারা আসানসোল, দুর্গাপুর এইসব দিকে রয়েছে, তারা বলছিল যে একটু ওখানকার তাদের যাতে সুবিধা হয় আসার জন্য, তার ওখানকার কোনো দোকানে ভিডিও বানাতে, তো আমি পেয়ে গেলাম খোঁজ ইনফোফিক্স কম্পিউটারে, তার সম্বন্ধে একটু জেনে নি দাদা। हम लोग जो इन्फोफिस कंप्यूटर्स है ना, यहाँ पे हम लोगों का पास ब्रांचेस चलता है, जो कि बेनाचटी में 2 है और उखरा में 1 है। यहाँ पर जिस जगह हम लोग अभी खड़े हैं, ये हम लोगों का शोरूम है, जो कि बेनाचटी बैंक ऑफ बड़ौदा का बगल में है आपका ये शोरूम है। हम लोगों के पास नया डेस्कटॉप, पुराना डेस्कटॉप, पुराना लैपटॉप, जो कि प्रीमियम सेगमेंट के लैपटॉप्स होने वाले हैं, 2.5-2.5 लाख रुपए के लैपटॉप 35 में मिल जाने हैं, 2.5 लाख रुपए के लैपटॉप 35,000 में आपको यहाँ पे मिल जाने हैं, वो भी बिल वारंटी के साथ। टेंशन नहीं है किसी भी चीज को लेकर, कोई नहीं। একটা কোশ্চেন আসতে পারে সবার আগেই জেনে নি, দুর্গাপুর আমরা থাকি কলকাতা, দাদা অনেকটা দূর হয়ে যাবে, কি করে গিয়ে নেব? तो मैं आपको बता देता हूँ, हम लोगों का ऐसे भी 60 से 70% कोरियर पे जाता है, वो भी सीओडी है, कैश ऑन डिलीवरी है, आपको कोई भी पैसे शुरू में नहीं देने। आपको लैपटॉप पसंद करना है, लैपटॉप कैसे पसंद करेंगे, हम लोगों को कॉल करेंगे, वीडियो कॉल करेंगे, जो भी लैपटॉप पसंद आता है, जैसे मान लेता हूँ मैं ये एचपी के लैपटॉप है जिसको आपको खरीदना है, आपने इसको देखा जाना, ठीक है, उसके बाद आपके सामने वीडियो बना करके वो पैकिंग होगा, पैकिंग होकर सीओडी में चला जाएगा, कैश ऑन डिलीवरी में आप अपने पास घर के पास रिसीव कर लीजिए, कोई भी पैसे एक्स्ट्रा नहीं देने कुरियर वगैरह के लिए। बहुत अच्छा फैसिलिटी, भी भालो। तो एड्रेस सर आपको भालो बोल दीजिए, बोल दो। बिल्कुल, ये बेनाचट्टी में आने के बाद शोरूम के लिए बेनाचट्टी बैंक ऑफ बड़ौदा आना है, जो कि मैक्स मॉल और रिलायंस मॉल के बीच में है, और यहाँ पर आने के बाद आप देखेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा का बगल में कांच की बिल्डिंग है, वहाँ पर हम लोगों का इंफोफिस कंप्यूटर से लिखा हुआ है बड़े बड़े अक्षरों में। वीडियो पे देख पा रहे हो सब कुछ, तो फर्स्ट कौन लैपटॉप की शुरू करिए हमरा। बिल्कुल, हम लोग स्टार्ट करते हैं ढेर सारे लैपटॉप के साथ, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, बहुत सारे कलेक्शन अपने पास होने वाले है। यहाँ पर जो अपने पास लैपटॉप है, ये डेल का लैपटॉप है, जो की स्लिम मॉडल है काफी, और ये डेल का लैटिट्यूड सीरीज में है, सिल्वर कलर, ये आने वाला है i5 प्रोसेसर, 8 GB रैम, 256 GB SSD के साथ, और इसकी प्राइसिंग अपने पास स्टार्ट हो जानी है 16,500 से। और इसमें जो है ना आपका खास बात है कि ये अपना 180 डिग्री फोल्ड होती है, और ये मेटेलिक बॉडीज वगैरह सारे चीजें हैं, अगर आप हम लोग बात करें इसको तो इसको कुछ भी कीजिए ये चलता ही रहेगा, ठीक है, ये काफी रफ एंड टफ होता है।
इसकी प्राइसिंग 16,500 के ऑलमोस्ट में स्टार्ट हो जाती है। अगर हम लोग बात करें कुछ मिड सेगमेंट के लैपटॉप्स की जो कि थोड़े कम प्राइस में अपने को मिल जाए, तो डेल एचपी अपने पास अवेलेबल है। ये जो लैपटॉप है 4GB रैम के साथ अवेलेबल है और ये 8 जनरेशन के ऑलमोस्ट में आती है। इसकी प्राइसिंग अपने पास स्टार्ट हो जाती है 7,500 से। और कंडीशन वगैरह की बात करूं तो आपको मैं यहाँ पे कंडीशंस भी दिखा सकता हूँ, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हर लैपटॉप ये काफी न्यूली कंडीशंस में होता है, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि जो भी हम लोग उसे परचेस कर रहे हैं ना, खास करके अगर हम लोग दे रहे हैं 15 दिन का रिप्लेसमेंट और दे रहे हैं 1 ईयर की फुल वारंटी, ऐसा नहीं है कि आपको सर्विस वारंटी मिल रही है, सर्विस वारंटी अलग हुई। अगर सर्विस वारंटी में क्या पार्ट आपके लगेंगे, सर्विस फ्री होगी, लेकिन यहाँ पर ना पार्ट भी नहीं लगना आपका, पार्ट खराब हो गया तो सब हम लोग देखते हैं। ठीक है, ये अपनी पास सबसे अलग बात है जो आपको कभी नहीं मिलना और कहीं पे भी नहीं मिलना सेकेंड हैंड में। बिल्कुल, तो इस चीज को हम लोग देखते हैं। अब क्या है ना कि वो लोग भी डरते हैं कि नहीं यार ठीक है हम जो बेच रहे हैं, वो कॉन्फिडेंट पे नहीं रहते कि हाँ सही है गलत है, एक साल में ये खराब हो जाएगा तो हमको ज्यादा पैसा लगेगा। लेकिन हम लोग कॉन्फिडेंट है कि हम लोगों का प्रोडक्ट जो है ना वो खराब नहीं होना, तभी हम लोग वारंटी दे रहे हैं, ना कि सर्विस वारंटी दे रहे हैं। अगर हम लोग देखें ये लिनोवो का थिंकपैड है, X1 कार्बन, X1 योगा अपने पास ये हर सीरीज में अवेलेबल है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो ये स्टार्ट हो जाता है अपने पास, टच स्क्रीन पेन वगैरह सारे चीज इसमें रहते हैं। इसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है 21,000 रुपए से, और इसकी प्राइसिंग डिफरेंट करते रहती है अलग अलग वेरियंट के साथ। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं, ये तोशिबा का लैपटॉप है। तोशिबा ये काफी हल्का होता है, ये करीबन शायद 1 kg के अंदर ही आ जाता है। तो ये i5 प्रोसेसर, 8GB रैम, 256GB SSD, यहाँ पर आपका जो दिया हुआ है यहाँ पर फेस अनलॉक दिया हुआ है, आपका फिंगरप्रिंट्स भी किसी किसी में आ जाती है। और इसकी प्राइसिंग की बात करूँ, ये 360 टच स्क्रीन के साथ है और ये अपने पास स्टार्ट हो जाता है 28 से। और मैं बात करूं कि इसमें क्या काम कर सकते हैं, तो मैं पर्सनली लेवल पे बोल सकता हूं इसमें आपका वीडियो एडिटिंग, ऑटो कैड, आपका थोड़ा बहुत ग्राफिक का काम, ये सारा चीज इसमें हो जाना है। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं डेल के लैपटॉप पे, i5 प्रोसेसर के साथ है, थोड़ा सा 12.5 इंच की डिस्प्ले के साथ है, जो छोटा और कैरी करना चाहता है उसके लिए है। ये अपने पास आ जाता है 9,800 रुपये से, ये i5 प्रोसेसर के साथ है। इसके बाद अगर हम लोग आ जाते हैं डेल का ये लैपटॉप पे, ये डेल का लैपटॉप है, अपने पास टच स्क्रीन और नन टच दोनों में अवेलेबल है। अगर तो मैं इसकी प्राइसिंग का बात करूं तो ये अपने पास 7,500 से स्टार्ट हो जाता है। और हाँ, उस पर भी 1 साल की वारंटी है। अगर यही वाला वेरियंट हम लोग 360 और टच स्क्रीन में लेते हैं, ये 360 टच स्क्रीन के साथ है, आप इसको टैब की तरह यूज कीजिए, किसी भी तरह से यूज कीजिए। इसका जो प्राइसिंग अपने पास आ जाता है 11,500 से स्टार्ट है, और ये काफी एकदम बिल्कुल न्यूली कंडीशंस में होते हैं ये सारे के सारे लैपटॉप्स। अगर हम लोग बात कर लें ये डेल की लैपटॉप की, तो ये 180 डिग्री फोल्डिंग है। अगर हम लोग फिर से कंडीशन का बात कर लेते हैं, हर बार थोड़ी थोड़ी, क्योंकि कस्टमर COD में मंगाते हैं तो उन लोगों को लगता है कि क्या यार कैमरा में दिख रहा है नहीं दिख रहा है स्क्रैचेस वगैरह, तो हम लोग आपको क्लियरली बता देते हैं कि हम लोग जो लैपटॉप सेल करते हैं वो ऑलमोस्ट नन स्क्रैचेस के होता है, और वारंटी तो हम लोगों की तरफ से है ही, 15 डेज रिप्लेसमेंट ईजी तरीके से मिल जाना है और COD ऑल ओवर इंडिया मिल जाना है। नहीं, सबसे मजेदार हम लोगों के साथ यही है, क्योंकि अगर सिंगल, अगर 15 दिन में दे रहा हूँ ना रिप्लेसमेंट, तो बहुत सारे कस्टमर बोलते हैं कि हम लोग चेक कैसे करें 15 दिन में कि खराबी है या नहीं है। तो हम अपने कस्टमर्स को बोलते हैं कि 15 दोस्त ढूंढिए, एक एक को चलाने दे लीजिए, और अगर कोई भी खराबी ढूंढ करके निकाल देता है आप लेकर के हम लोग चेंज कर देंगे। अगर इसके अलावा 15 दिन में अगर कोई दोस्त नहीं है तो भी मेरे पास तरीका है, 15 दिन चालू रखिए लैपटॉप को, 1 सेकेंड के लिए भी बंद करने का दरकार नहीं है, 1 सेकेंड भी बंद नहीं करना। 15 दिन में अगर सिंगल फॉल्ट भी रहेगा तो आपके सामने आ ही जाना है, तब फिर चेंज कर लीजिए। और मैं खुद बोलता हूँ, लोग आपको बोलेंगे कि नहीं लैपटॉप लिए हो तो 24 घंटा चालू कैसे रख सकते हो, तुम बीच में 2-3 घंटा रेस्ट दो, अरे 5 मिनट भी रेस्ट देने का दरकार नहीं है मेरे लैपटॉप्स को खास करके, एकदम पूरा आपको जैसे चलाना है आप चलाइए, फ्रीली चले, 15 दिन बंद ही नहीं करना, किसी भी नहीं चला रहे किसी भी कोने में रख दीजिए, चालू छोड़ करके वो चलता रहेगा। ठीक है, हम लोग यहाँ पर जो टेस्ट करते हैं ना, आपको मैं दिखाऊंगा कि हम लोग क्या क्या टेस्ट करते हैं, तो आप सोचोगे कि एक लैपटॉप में हम लोग करीबन 60 से 80 टेस्ट करते हैं, तब जाकर के हम लोग ये फैसला करते हैं कि हाँ ये लैपटॉप ओके है,
इसकी पूरी टीम बैठी हुई बैक एंड में, तभी जाकर के हम लोग ये कॉन्फिडेंस से यहाँ पर सेल करते हैं। वरना आपको ये 15 डेज चेंज, एक साल की फुल वारंटी, किसी की भी हिम्मत नहीं होगी। कीबोर्ड, एसएसडी, हार्ड डिस्क लगी हुई है तो हार्ड डिस्क आपका कुछ भी खराब हो, जो आपको ब्रांड दे रही है सेम चीज हम लोग दे रहे हैं। अगर बस ये डिस्प्ले टूटने की जो है, अगर कुछ प्रीमियम लैपटॉप्स में हम लोगों के पास वन टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट भी है। अगर आपका स्क्रीन गलती से आपसे टूट गया, ठीक है, तो स्क्रीन भी चेंज होकर के हम लोग वन टाइम आपको दे देंगे। हम लोग ये ऑफर्स वगैरह जो है ना, ये जो वर्ड मैं बोल रहा हूँ, ये कोई ऑफर में नहीं है, ये हम लोगों का शुरू से लेकर के चल रहा है और अभी तक चल रहा है, ठीक है। सर्विस बोल सकते हैं। हाँ, ये मेन चीज है। देखिए, आप प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी रखिए, सर्विस अच्छी रखिए, आप ग्रो होंगे, ये खुद ही आएगा। ये जो अपने पास है एचपी का लैपटॉप है X360, ये भी 8GB रैम और 4GB रैम के साथ आ जाती है। अपना 360 है, टच स्क्रीन है। इसका जनरेशन की बात कर लूँ तो ये भी 7-8 जनरेशन के ऑलमोस्ट में आ जाती है। दो वेरिएंट में है, 7 और 8 दोनों जनरेशन में अवेलेबल है। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये 14,500 से स्टार्ट हो जाता है। अगर मैं इसके आगे बढ़ूँ और थोड़ा सा डिफरेंट देखें तो कोर i7 भी हम लोग देख सकते हैं। ये अपने पास कोर i7 में है, ये कोर i7 में है, सिल्वर कलर में है, मेटेलिक बॉडी के साथ है और कीबोर्ड में लाइट वगैरह सारा चीज दे रखा है, ठीक है। बैकलिट कीबोर्ड के साथ है, ठीक है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें हम लोग, यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी है, तो ये अपने पास स्टार्ट हो जाता है 17,500 से। और ये आप लोग, ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को नहीं मिलेगा, आप लोग बेशक जब तक हम लोगों के पास स्टॉक है आपको मिलेगा। ये सब जो भी वेरियंट है हम लोगों के पास 50-100 पीस करके स्टॉक होता है, तो दिक्कत नहीं आपको फेस करना पड़ेगा इसके लिए कि बोला गया मेरे को मिला नहीं। कुछ लैपटॉप्स मैं आपको दिखाता हूँ जो हम लोगों के पास थोड़े कम बचे हुए हैं, पर ये मैं दिखा देना चाहता हूँ ताकि आपके व्यूवर्स भी देख पाए। ये लिनोवो का लैपटॉप है, ठीक है, ये AMD A4 प्रोसेसर के साथ है। ये 2020 के ऑलमोस्ट में लॉन्चिंग है। इसकी कंडीशंस वगैरह का बात करूँ तो ये बिल्कुल नया है, पैकेट से खुला हुआ माल है लिनोवो का। 14 इंची की डिस्प्ले के साथ है, ये अपने पास आ जाता है 11,500 में। और इसमें सिर्फ सी टाइप चार्जर्स वगैरह जो लेटेस्ट सारे चीज़ें वो लगे हुए रहते हैं, सी टाइप सारे चीज़ इसमें अवेलेबल है। अगर मैं इसकी प्राइसिंग बता दिया 11,500 से ये स्टार्ट हो जाता है। ये मेरे पास थोड़ा सा लिमिटेड पीस है, करीबन 10-15 पीस ये बचे हुए हैं, लास्ट ये आए थे 100 पीस के लगभग, तो हाँ ये सब सेल हो गया। अभी मेरे पास 10-15 पीस है, जो भी पहले कॉल करेगा इसको हम लोग ऑफर में दे सकते हैं 11,000 रुपये में, 11 में दे सकते हैं। जो भी पहले 15 कॉल करता है इसके लिए उनको ये मिल जाएगा। अगर हम लोग HP का बात करें तो हम लोग HP में देख सकते हैं काफ़ी यूनिक प्रोडक्ट, प्रो बुक देख सकते हैं, लीड बुक देख सकते हैं। जिनको HP का प्रोडक्ट चाहिए होता है, खास करके फिंगरप्रिंट वगैरह सारा i5 प्रोसेसर है, 8GB रैम है, 512GB का SSD के साथ है और ये 22,000 रुपये में आपको मिल जाना है। 22,000 रुपये में, और वारंटी तो आपको पता ही है कि हम लोग एक साल की फुल वारंटी है, जैसे चलाना है चलाइए, ठीक है। अधिकतर क्या होता है ना कि जब लैपटॉप्स हम लोग बेचते हैं तो लोगों के पास एक फेसिंग होता है, आप नया ले पुराना ले वो डजन मेटर, लेकिन आपको फेसिंग होता है हिंचेस में, ये हमेशा ब्रोक कर जाती है, ठीक है। हम लोगों का बेचा हुआ लैपटॉप अगर आपका ब्रोक कर गया ना 1 ईयर में फ्री बन के मिलना है। और अगर आप बोलोगे कि नहीं ये तो बोलने वाली बात है, तो अगर हम लोग देखेंगे ना ये नहीं टूटने वाला, अगर हम लोग बेच रहे हैं ना तो हम लोग अपने तरफ से अश्योर है, तभी हम लोग वारंटी क्लेम करेंगे, वरना नहीं करेंगे। आप इतने बड़े स्टोर में ये बेकार की बातें करके फिर आप ऊपर नहीं उठ सकते। हम लोग अगर बात करते हैं मैकबुक्स की, तो मैकबुक्स हम लोग के पास भरे हुए रहते हैं, जब जैसा चाहिए अपने पास अवेलेबल है। अपने पास मैकबुक स्टार्ट हो जा रहा है इस वक्त 25,000 से, जो कि प्रो है। इससे पहले हम लोग मैकबुक 13,000 रुपये में भी सेल हो रहा था, 13,000 रुपये में मैकबुक था, वो अभी आउट ऑफ स्टॉक है। जिनको अगर 13,000 का मैकबुक चाहिए वो हम लोग से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अगर स्टॉक आया तो उनको मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं मैकबुक प्रो की, ये i5 प्रोसेसर, 8GB रैम, 256GB SSD के साथ आ जाती है, कंडीशन वगैरह सब कुछ ओके रहती है। इसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है 25 से। अगर हम लोग थोड़ा सा अच्छा और रेजी में जाए तो ये है रोज गोल्ड, जो कि लोगों को काफी पसंद होता है रोज गोल्ड। ये मैकबुक एयर है, काफी पतला है, इसे सब्जी भी काट सकते हैं आप लोग। इसकी प्राइसिंग वगैरह का मैं बात करूं तो ये अपने पास स्टार्ट हो जाता है 35 से। लेकिन जिनको कलर के लिए लेना है ना वो ले, क्योंकि यही सेम कॉन्फ़िगरेशन अगर मैं बात करूँ ना, ये अपने पास स्टार्ट हो जाता है 28 से।
बहुत डिफरेंट है, और ये सिर्फ कलर के कारण आपको थोड़ा सा प्राइसिंग हाई पड़ेगा, बट ये सेम कॉन्फ़िगरेशन i5 प्रोसेसर 8GB रैम 128GB SSD के साथ 35 और 30 के अराउंड में स्टार्ट हो जाती है, अच्छी वाली, ठीक है। और कंडीशन वगैरह का मैं बात करूँ तो बिल्कुल वो नए कंडीशन में होंगे, ठीक है। ये अपने पास ग्रे कलर, चारकोल कलर में भी अवेलेबल है। कलर देखिए, अगर आप कलर के पीछे भाग रहे हैं तो फिर आपको डेफिनेटली मैं ये भी बता देता हूँ कि हम लोगों के पास मैकबुक के ऑलमोस्ट सारे कलर्स अवेलेबल है, अपने पास सारे कलर्स अवेलेबल है। इसका प्रोसेसर का बात करूँ, इसमें M1 लगी हुई है, हाँ ये M1 लगी हुई है। इसमें पीछे लाइट नहीं जलती है, जो भी लेटेस्ट वाली है सब लाइट्स गायब हो गए हैं, बाकी सब लाइट जलते हैं, तो लाइट भी एक मैटर करता है बहुत लोगों के लिए। ये जो है अपने पास 8GB 256GB के साथ अवेलेबल है। ये जो अपने पास स्टार्ट हो जाता है, इसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है अपने पास 33 से स्टार्ट हो जाती है। ये अपने पास आ जाता है 2015 के अराउंड में रहती है। मेरे पास 2017 भी है, 2019 भी है, मेरे पास अभी वो आउट ऑफ स्टॉक हो रखा है टच बार वाले, वो भी अपने पास अवेलेबल हो जाएंगे 2-3 दिन में, तो वो सब के लिए भी आप क्वेरी कर सकते हैं। इस तरह लैपटॉप में दिखाने बैठा तो पूरा वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, ठीक है। हम लोग कुछ डेस्कटॉप के सेगमेंट्स में देख लेते हैं, जो गेमिंग डेस्कटॉप, या फिर हम लोग देख लेते हैं कुछ नए डेस्कटॉप जो काफी कम प्राइसेस में मिल जाएंगे, ठीक है, जो कि हम लोगों का सेकेंड फ्लोर पे है। तो हम जाच्छी डेस्कटॉप देखे, डेस्कटॉप देखते ही पाच्छो एखाने नतून डेस्कटॉप चारिदिके रयेछे, एखाने देखते पाच्छो मनिटर सब रखा रयेछे, आर एदिके CPU रखा रयेछे, गेमिং CPU, आपनार जेमन बजेट चाई তেমন বাজেটে আপনি সবকিছু পেয়ে যাবেন, তাই তো বাবা? বিলকুল। দেখিয়ে ডেস্কটপ কি বাত করো তো মেরে পাস ফুল সেফ ডেস্কটপ আগর কোই পুরানা মে লেনা চাহতা না তো 5500 সে স্টার্ট হয়ে যাতা হ্যায়। ওয়াও, 5500 LED কিবোর্ড মাউস সব কুছ মিল জানা হ্যায়। আগর RAM আর প্রসেসর আর হার্ড ডিস্ক কি বাত করো, 4GB RAM 500GB হার্ড ডিস্ক কে সাথ ভি মিল জানি হ্যায়। ওয়াও, ঠিক হ্যায়, ইয়ে স্টার্টিং প্রাইসেস হো জাতে হ্যায়। আগর মে নই কি বাত করো না তো ইয়ে আপনে পাস স্টার্ট হো জাতা হ্যায় করিবন অলমোস্ট 13500 रुपए में i5 प्रोसेसर के साथ, i5 दिए 13500 में। इसमें भी रहने वाला है 8GB रैम 512GB SSD के साथ, LED कीबोर्ड माउस सब कुछ होने वाला है, पूरा पैकेज होने वाला है। अगर मैं बात करता हूँ गेमिंग के लेकर के, तो अपने पास सारे कैबिनेट्स अवेलेबल है, जो कि लोकल वाले लोग रहते हैं तो ये आकर के देख सकते हैं। अभी क्या है ना, सब लोग ऑनलाइन देखना पसंद करते हैं, लेकिन ऑनलाइन में आप क्लियरली नहीं देख सकते। जरूर, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे LED ढेर सारे लगा रखा हूँ, गेमिंग LED जो कि आईपैड डिस्प्ले के साथ है, ब्रेजललेस पैनल के साथ है, तो अगर कोई खरीदना चाहता है तो आप ज्यादा ज्यादा क्या करोगे, यूट्यूब पे चालू करोगे, वीडियोज देखोगे, तो क्या समझ में आना। यहाँ पे आकर के आप रियली में देख सकते हो चलते हुए कि किसकी क्वालिटी कितनी बेहतर है, उसी हिसाब से परचेस करना है। एकदम ठीक कहा, माने এখানে আপনি পুরো ক্লিয়ারলি বুঝতে পারবেন কোনটা পিকচার কোয়ালিটি কেমন, কেমন কন্ট্রাস্ট, কেমন ব্রাইটনেস, সমস্ত কিছু আপনি এখানে বুঝতে পারবেন, এক্সপেরিয়েন্স করতে পারবেন। बिल्कुल, अगर हम लोग इधर का प्रोसेसर वगैरह का बात करें तो हम लोग पास गेमिंग प्रोसेसर सारे अवेलेबल होते हैं, लिक्विड कूलिंग से अवेलेबल होते हैं। यहां पर i7 यहां पर Ryzen 7, उसके बाद जाकर के आपका AMD का प्रोसेसर हो या Intel का, अपने पास सारे हैं, ग्राफिक कार्ड्स भी सारे रखे हुए रहते हैं। इधर अपने पास मदरबोर्ड वगैरह जो भी है, आपको हर सीरीज का अपने पास मिल जाना है, ऐसा कुछ नहीं है जो नहीं मिल रहा। मैंने बोलते पर हमारा वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर कंप्यूटर। बिल्कुल, ये जो हम लोगों ने इस साइड का टेबल बना रखा है ना, ये इसलिए बना रखा है कि बहुत लोग क्या करते हैं ना, जब कुछ खरीदते हैं तो लोगों को लगता है कि काश मैं वीडियो बना पाता अपनी चीजों को असेंबल होते हुए, खास करके गेमिंग वाले लोगों के लिए। अगर कोई एडिटिंग के लिए लेना चाहता है, स्ट्रीमिंग के लिए लेना चाहता है, किसी भी चीज के लिए, ब्लॉगिंग के लिए लेना चाहता है, तो वो लोग कुछ चाहता है कि हम लोग अपने यूट्यूब चैनल पे, तो कहीं पे भी वो खरीदने जाता है ना, तो उन लोगों के पास ऑप्शंस नहीं होता, ठीक है। घर में जाकर खुद कस्टमाइज करता है तो बहुत सारी दिक्कत आ जाते हैं, ठीक है, पैकेट खोला मदरबोर्ड खराब निकल गया। तो ये एक ऐसा टेबल है जहां पर आपके सामने वो CPU असेंबल होगा, आप वीडियो बना सकते हो, उसका वीडियो को आप अपलोड कर सकते हो अपने चैनल पे, ठीक है। यहाँ पर हम लोग वो जब सेटअप हो जाएगा तो यहाँ पर हम लोग बड़े से TV में चालू करेंगे, आप चलाओगे, देखोगे, कोई फॉल्ट है तो फिर आप नया भी पैकेट खोलवा दिया तो भी जरूरी नहीं है कि हमको लेना ही है। अगर प्रॉब्लम है तो आपको लेने का भी दरकार नहीं है। इस तरह करके सेगमेंट पे हम लोग काम करते हैं। अगर कोई बहुत सस्ते में लैपटॉप या डेस्कटॉप चाहते हैं तो डेस्कटॉप में नया डेस्कटॉप अपने पास ये जो सेटअप है, इसमें कीबोर्ड ऐड हो जाएगा और इसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो जाती है 11500 से। वाओ, प्रोसेसर किया से इसमें प्रोसेसर अपना i3 के साथ और ड्यूल कोर दोनों में ही अवेलेबल है, दोनों में ही अवेलेबल है। ये अपने पास स्टार्ट हो जाती है 11500 से, बिल्कुल नया, ब्रांड वारंटी के साथ होने वाली है। ओके, ऐसा আর আগে যদি সেকেন্ড হ্যান্ড কেউ নেয় এখান থেকে তো তাতে ওয়ারেন্টি থাকবে, উসপে ভি এক সাল কি ওয়ারেন্টি হ্যায়, জেসা মানে কাহা মেরা ও সেম প্রসেস হোতা হ্যায়,
ठीक है। आप लोग अगर लोकल है तो ये स्टोर विजिट कर सकते हैं, अगर आप दूर के हैं तो इसको सीओडी में मंगा सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से हम लोग सीओडी हैंडल करते हैं, हम लोगों का अमेजोन, फ्लिपकार्ट, ठीक है, इन सब पे भी सेल होता है, तो आप हम लोगों का नाम वहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं, बट वहाँ पे प्रोडक्ट थोड़े से महंगे होते हैं। आप डायरेक्टली कॉन्टेक्ट करें तो आपको चीजें आसान मिल जाएंगे, ठीक है। आपको हमेशा ऑनलाइन से कम प्राइस ही मिलना है मेरे पास, ठीक है। देखिए प्राइसिंग वगैरह के लिए बात करूं तो जब आप कॉल करेंगे तो हो सकता है कि इट में भी आपको प्राइसिंग सही तरीके से नहीं दे जा पाए, लेकिन स्टोर विजिट करने पे ये 100% होता है कि आपको प्राइसिंग अच्छा ही मिलेगा। तो स्टोर विजिट करा सबसे जरूरी बेस्ट प्राइस के लिए, बिल्कुल। तो लास्ट कोई मैसेज, बिल्कुल, आप लोग यहाँ पे आए, कोई भी दिक्कत हो, बिल में अगर आप लोग परचेस कर लेते हैं तो बिल में अलग नंबर है जो कि मेरा है, अगर सिंगल फॉल्ट भी आपको इश्यूज होता है तो आप बिल वाले नंबर पे कॉल करें, ना कि जिस पे सेल्स पर्सन के लिए कॉल करें, उसमें थोड़ा डिले हो जाता है प्रोसेस को लेकर के, बहुत सारे कॉल्स आते रहते हैं तो वो लोग भूल जाते हैं। बट बिल अगर आपके पास है ना तो बिल पे एक अलग नंबर है, सर्विस टीम की नंबर है, उस पे आप कॉल करेंगे, आपको इजी तरीके से सोल्यूशन मिलेगा, और हम लोग कोशिश करते हैं वन डे के अंदर ही सोल्यूशन करके आपको छोड़ दिया जाए एकदम। सर्विस को लेकर के हम लोग बहुत सेंसिटिव है क्योंकि प्रोडक्ट क्वालिटी और सर्विस ही मायने रखता है एकदम। तो আমি বলবো সবাইকে একবার ভিজিট করুন ইনফোফিক্স এ, এক্সপেরিয়েন্স, নিউ এক্সপেরিয়েন্স, ভালো এক্সপেরিয়েন্স তৈরি করার জন্য, এটাই বলবো। তো আজকের ভিডিও এখানে শেষ করে দেবা, টাটা, দেখা হবে খুব তাড়াতাড়ি।